नमस्कार दोस्तों, नौकरी ज्ञान यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे रेलवे ग्रुप डी के बारे में। तो इस वीडियो में हम इन चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे कि किस सेक्शन से कितने नंबर के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, कितने क्वेश्चन आएंगे, कितने नंबर के आएंगे। तो इसमें बात कर लेते हैं। अगर आपको जैसे सिलेक्शन चाहिए तो आपको कौन सा सेक्शन अच्छे से तैयार करना है, तो इस चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में डिटेल्स में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि जॉब्स का कोई भी लेटेस्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट जॉब हो या सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब हो, कोई भी नया जॉब निकलता है, एडमिट कार्ड आता है या एग्ज़ाम डेट आती है, हम सबसे पहले आपको नोटिफाई करते हैं। और दोस्तों अगर आप रेलवे ग्रुप डी का फॉर्म भरे हैं या आप SSC GD की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ ज़रूर जुड़ जाएं। हम ज्वाइनिंग तक आपके साथ रहेंगे, सारी अपडेट आपको टाइम टू टाइम देते रहेंगे। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को बिना टाइम ख़राब किए। तो ये देख लीजिए, तो ये मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। ऐसा आप ये ना सोचें कि आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे, ये ऑफिशियल नहीं है। हमने लास्ट ईयर का देखकर और अब जो ALP का आया था और ग्रुप डी का सिलेबस वगैरह देखकर ये लिया है। तो इसमें देख लीजिए, मैं आपको एक बार बता दूं, जो मैथमेटिक्स है उसमें आपके 25 क्वेश्चन आएंगे, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में 30 नंबर, जनरल साइंस में 25 नंबर, जनरल अवेयरनेस एंड करंट अफेयर में 25 नंबर, ठीक है। तो अगर हम वेटेज देखें तो सबसे ज़्यादा है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का, लेकिन जो मैथमेटिक्स और रीजनिंग है ये 55 नंबर। तो ये ऑलमोस्ट सभी कैंडिडेट तैयार करके जाएंगे। तो जो आपको और कैंडिडेट से कट ऑफ से अलग करेगा वो रहेगी जनरल साइंस और जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर, क्योंकि जो करंट अफेयर होता है उसमें कैंडिडेट्स मार खा जाते हैं। क्योंकि क्या है, मैथमेटिक्स और जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग, ये हालांकि वेटेज इनका ज़्यादा है, 55 नंबर है इनके, लेकिन ये सभी कैंडिडेट्स तैयार करे मिलेंगे आपको। तो आपको जो जनरल साइंस है, जनरल साइंस पे ध्यान देना है। जनरल साइंस में आपने ये क्वेश्चन देख लिए होंगे यहाँ ALP में, जैसे क्या है इसका रासायनिक सूत्र, क्या है इसका रासायनिक नाम, क्या है, इस टाइप के क्वेश्चन आपके बनेंगे। जैसे खोज किसने की, जैसे DNA की खोज किसने की, ऐसे क्वेश्चन आपके ज़रूर बनेंगे। तो आप इन चीज़ों पे खासकर ध्यान दें, जनरल साइंस और जनरल अवेयरनेस पे। ये आपको सिलेक्शन में अलग करेंगे कट ऑफ से, क्योंकि अगर आपको कट ऑफ क्लियर करनी है, भीड़ से अलग होना है, तो आपको ये दो चीज़ें ज़रूर तैयार करनी पड़ेंगी। क्योंकि ये अगर एवरेज स्टूडेंट्स भी हैं उनकी भी ये तैयार मिलेंगी, मैथ और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग। और आपको पता होगा जैसे मैथ और जो रीजनिंग है वो इतनी हाई लेवल के नहीं आती हैं कि जैसे बैंक टाइप लेवल की आएंगी, ईजी आती हैं, ईजी से मॉडरेट के बीच में, मॉडरेट से हाई के बीच में नहीं आती। जैसा आपने असिस्टेंट लोको पायलट का देखा होगा टेस्ट, अगर आपने देखा है तो आपको पता होगा, तो इतना हार्ड नहीं आता है। तो इसमें सभी कैंडिडेट स्कोर कर लेंगे। तो आपको इन चीज़ों पर ध्यान देना है, जनरल साइंस और जनरल अवेयरनेस एंड करंट अफेयर पे, ठीक है। तो ये आपके 45 नंबर के बनते हैं। तो आपको पता होगा आपका 90 मिनट का ये है टेस्ट होगा और इसमें 100 क्वेश्चन रहेंगे। तो आपको टाइम भी देखना है अपना, किस हिसाब से मैनेज करना है, क्योंकि इसमें टाइम भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है आपका, क्योंकि 100 क्वेश्चन है और आपके पास 90 मिनट है, 1 मिनट भी आपको नहीं मिलेगा। लेकिन इन चीज़ों पे आप खास ध्यान दें, मैं आपको एक बार फिर बता रहा हूँ। और इस चीज़ के बारे में जैसे आप ये बोलें कि ये कहाँ से किया है, तो अगर आप ये चेक करेंगे असिस्टेंट लोको पायलट का, तो उसका भी जो ऑफिशियल आया था उससे पहले हमने बता दिया था, और वो भी ऑलमोस्ट सेम ही रहा था। क्योंकि इसमें जैसे सेक्शन वाइज मार्क्स आपके जो ऑफिशियल वेबसाइट पे बता दिए जाएंगे, लेकिन वो पता कब चलेगा, एग्ज़ाम के पास में। उस टाइम आपके पास इतना समय नहीं रहेगा कि आप इसके लिए अपना तैयार कर सके खुद को, ठीक है। तो मैं आपको एक बार फिर बता देता हूँ, आप ये दो चीज़ें अपनी ज़रूर तैयार कर लें। और जो मैथमेटिक्स और जनरल इंटेलिजेंस या रीजनिंग है ये आप अभी तैयार कर ही रहे होंगे, ये सभी कैंडिडेट के तैयार मिलेंगे आपको। तो आप इन चीज़ों पर ध्यान दें। तो मुझे आपको इस वीडियो में यही बताना था। हम आपके लिए जल्द ही ग्रुप डी से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, साइंस के, करंट अफेयर के जो भी है, ये हम लेके आएंगे। तो अगर आप चाहते हैं करंट अफेयर पर और जनरल साइंस पर वीडियो, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आप चाहेंगे, आपका पॉजिटिव फीडबैक रहेगा, तो हम आपके लिए ज़रूर ये सीरीज़ लेके आएंगे करंट अफेयर का और जनरल साइंस का, रेलवे ग्रुप डी के लिए स्पेशली। और हम SSC GD की भी तैयारी शुरू करवाएंगे कुछ दिन में। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके और वो अपनी तैयारी कर सकें। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद। तो दोस्तों एक चीज़ मैं आपको फिर भी बताना चाहूँ, ये ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं।